नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल ओम आयुर्वेद अमृत में। फ्रेंड्स, आज हम आपको बताएंगे एक ऐसे नुस्खे के बारे में जिसको आप घर पर तैयार कर अपनी कई समस्याओं को दूर कर सकते हैं। ये बहुत ही एक आयुर्वेदिक जबरदस्त नुस्खा है जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होगा। फ्रेंड्स, आइए चलते हैं, इसको देखते हैं किस प्रकार हमें बनाना है, किन किन चीज़ों में काम कर सकता है और किन किन चीज़ों की आवश्यकता हमको पड़ेगी। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये औषधियाँ आपको कुछ बाजार से लेनी है, कुछ औषधियाँ घर पर भी हमारे उपलब्ध हैं। इनको इकट्ठा कर आपको चूर्ण तैयार करना है और उसका कैसे उपयोग करोगे मैं आपको बताऊंगा। नंबर 1, हमें लेना है ब्रह्मी। ब्रह्मी बाजार में आसानी से आपको उपलब्ध हो जाएगी। ये दिमाग के लिए और शरीर के लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद है। ये जैसा कि आप देख रहे हैं उन्नाब, ये नजले और जुखाम के लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद औषधि है। इसके साथ ही नंबर 3 हमें लेना है इलायची, छोटी इलायची, या इसके बीज भी आप ले सकते हैं। इसके साथ बाजार से पंसारी से आपको लेना है सोमलता। ये सोमलता खांसी के लिए बहुत ही ज्यादा, खासकर एलर्जिक कफ के लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद औषधि है। नंबर 4 हमें लेनी है सौंठ। इसके साथ ही दालचीनी का हम इसमें प्रयोग करेंगे। दालचीनी जैसा कि आप देख रहे हो सभी जानते हैं, मसाला ग्रुप में इसको घर में प्रयोग किया जाता है। और मुलैठी, मुलैठी का हम इस्तेमाल करेंगे। सौंफ, सौंफ भी लेनी है हमें। सौंफ शरीर के लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद होगी। यदि कफ किसी कारण से बाहर नहीं निकलता है, सौंफ जो है कफ को मल के रास्ते से बाहर निकालती है। इसके बाद बांसा, काला बांसा हमें लेना है बाजार से। यदि किसी के घर पर भी खड़ा हो तो आप उसे वहां से तोड़कर इस्तेमाल कर सकते हैं। बांसा खांसी के लिए बहुत ही ज्यादा रामबाण औषधि। आयुर्वेद में ऐसे बताया गया है कि जब तक बांसे का पौधा पृथ्वी पर मौजूद है तो खांसी के रोगियों को निराश नहीं होना चाहिए। इसके साथ तुलसी, तुलसी के पत्ते तोड़कर हमें डालने हैं और ये बीज वगैरह भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं। और सबसे अच्छी जो चीज है इसमें पीपली, जिसको बोलते हैं छोटा पीपल, मग भी इसको बोलते हैं। ये बलगम को बाहर करने में, खांसी को दूर करने में बहुत ही ज्यादा फायदेमंद औषधि है। ये देखिए, ये आप बाजार से आपको इसको लेना है। फ्रेंड्स, आपको करना क्या है, सभी चीजों को बराबर मात्रा में लेनी है। आप हमारे यह वीडियो देखकर भी इस चीज को घर पर तैयार कर सकते हैं और सामान को लेकर बाजार से लेकर आप जरूर। तो आइए फ्रेंड, जानते हैं कि हम किस प्रकार से यह औषधि तैयार कर सकते हैं। आपको बराबर मात्रा में ये सभी चीजें बाजार से लेकर आनी है, उनको उपलब्ध करना है। तो आप मिक्सी में डालकर इनको थोड़ा किसी इमाम जस्ते में या किसी चीज से प्रेशर करके आप इसको चोट मार करके बारीक कर मिक्सी में डालकर थोड़ा आपको इसका बारीक पाउडर सा तैयार करना है। तो उसके बाद करना क्या है फ्रेंड्स, आपको जुखाम, नजला, बुखार, खांसी, कफ, एलर्जी कफ, किसी प्रकार की सर में दर्द रहना, शरीर में दर्द रहना जुखाम की वजह से, किसी भी प्रकार की यदि आपको समस्या है तो उसमें आपको करना क्या है, 2 कप पानी में थोड़ा सा 3 ग्राम की 4 ग्राम की मात्रा में आपको यह पाउडर या जो भी ये काढ़ा तैयार होगा आप उसको डाल करके पकाएं। उसमें उबाल आने के बाद आप हल्का मीठा डालकर उसको सेवन कर सकते हैं। दूध का प्रयोग इसमें आपको नहीं करना है। 2-3 बार दिन में आप इस चीज का इस्तेमाल करने से अन्य किसी औषधि की आपको आवश्यकता नहीं पड़ेगी। जुखाम के तो लिए यह बहुत ही अत्यंत रामबाण औषधि है। किसी को कितना पुराना नजला, साइनस की बीमारी, जुखाम या सर में दर्द रहना, छाती के ऊपर बलगम जमना, सांस संबंधी किसी भी प्रकार की कोई परेशानी, दमा वगैरह में यह बहुत ही ज्यादा कारगर है। फ्रेंड्स, आप इसको घर पर जरूर एक बार इस्तेमाल करना। दोस्तों, यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज उसे सब्सक्राइब करें। यह वीडियो आपको कैसा लगा है कमेंट बॉक्स में लिखकर हमें जरूर बताएं और अन्य वीडियोस पाने के लिए कमेंट बॉक्स में लिखकर हमें सूचित करें ताकि हम और वीडियोस बनाकर इसी प्रकार के आप तक पहुंचाते रहें। और वीडियो को लाइक करना न भूलें तो और दोस्तों को शेयर जरूर करें।